रमजान मुबारक के करीब आते ही खजूर की मांग में इजाफा देखा जा रहा है तो साथ ही साथ उसकी कीमत भी आसमानों से बातें करने लगी है इस वक्त खजूर कुछ जगहों पर नायाब भी हो चुकी है रमजान मुबारक के करीब आते ही खजूर की मांग में इजाफा हो चुका है खजूर फरो खजूर फरोशों की जानब से रेट में इजाफ़ा कर दिया गया है शहरीों का कहना है कि खजूर कुदरत का ऐसा तोहफा है जिसे हर रोज़ रोज़ेदार अवतार के वक्त दस्तरखान की जीत बनाना चाहता है रमजान मुबारक करीब आते ही खजूर की मांग में इजाफ़ा हो गया है के करीब आते ही जहां खजूर की मांग में इजाफा देखने में आता है वहीं खजूर मार्केट में भी रश लग जाता है शहरियों का कहना है कि खजूर कुदरत का ऐसा तोहफा है जिसे हर रोजेदार अवतार के वक्त दस्तरखान की जीनत बनाना चाहता है जी माशाल्लाह रश तो बहुत ज्यादा है गहमा गहमी भी बहुत है और रेट बड़े मुनासिब है इनके ये होल सेल के दुकान है इनके रेट बड़े अच्छे चल रहे हैं साढ़े चार सौ चार सौ पच्चीस रूपए किलो दे रहे हैं हमने ये दस कार्टन लिए तकसीम करने के लिए ना जी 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 खजूर में गजाइत होती है जिसकी वजह से लोग जो है वो इफ्तार में भी इस्तेमाल करते हैं और शेयरी के अंदर भी उसके जो है ना इस्तेमाल होता है जिससे धाइत भी मिलती है से भरपूर होती है तो लोग उससे मिल्क शेक भी पीते हैं हाँ रमज़ान की वजह से रश है और इधर हर क्वालिटी का खजूर मिल जाता है और रेट भी मुनासिब होते हैं तो अब यहाँ पर रश हाँ महंगाई है लेकिन बाद इस बात जो रिट, रिटेलर से तो यहाँ पर होल में सस्ता ही है ना और वैरायटी है और हर तरह की वैरायटी है बस ये जी अल्लाह का इनाम है ये अल्लाह की रहमत है ये का महीना है ये और हम खजूर लेने आए हैं अपने अजीज रिश्तेदारों में तकसीम करने के लिए महंगाई है क्या किया जाए रमजान के करीब आते ही मुल्क के दीगर शहरों की तरह कराची में भी थोक मार्केटों में खजूर की खरीदो फरोख्त का आगाज हो चुका है रोजेदार कीमतों के बढ़ने को खातिर में न लाते हुए सुनत नबी को जिंदा रखने के लिए खजूर का इस्तेमाल जोश और जज्बे के साथ करते हैं शहरियों का कहना है कि दिन भर रोजा रखने के बाद अगर अफतार के वक्त खजूर दस्तरखान पर मौजूद ना हो तो अफतारी का मजा किरकिरा हो जाता है कैमरामैन रशीद अलाना के साथ इदरी सराय मेट्रो वन न्यूज कराची